पीसी बिल्ड करना चाहते हो लेकिन आप कंफ्यूज हो कि किस पार्ट पे कितना पैसा लगाना चाहिए, तो 2 मिनट रुक जाओ और ये वीडियो सेव कर लो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसी 4 टिप्स बताने वाला हूँ जिससे आपके पैसे भी बच जाएगा और आपके कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा। सबसे बड़ा रूल एक पीसी बिल्ड करते वक्त कि अपना पूरा जो बजट है एक ही कंपोनेंट्स पे मत उड़ाओ। हमेशा ध्यान रखना कि सीपीयू, जीपीयू और रैम का बैलेंस सेम होना चाहिए, तो ही आपका पीसी बिल्ड एकदम स्मूथ चलेगा।